बस रिलैक्स, बस हो गया। एक डिग्री गहरी सांस लो, पैर सीधे रखो। हाँ, गहरी सांस लो, लो गहरी सांस। टेक अ डीप ब्रीथ, रिलैक्स रिलैक्स, फिर गहरी सांस लीजिएगा, लो रिलैक्स, गहरी सांस लो, लीजिए लीजिए गहरी सांस, रिलैक्स रिलैक्स। इस पैर को उठाओ, उठाओ, वैसे सीधा स्ट्रेट स्ट्रेट, ढीला रखो, बस बस बस। और तो कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, बस रिलैक्स, ढीला रखो, बस बस बस। अपना हाथ को, अरे वाह, देख रहे हो क्या है, ये कर्व ऐसा नहीं होता है, इसमें गैप होता है। कोई डिफेंस वगैरह में जाओगे तो भर्ती नहीं होगी। स्ट्रेट, सीधा, दो करवट पैर सीधे रखो, ठीक, इस पैर को बैंड कर लो, कर लो, ऐसे रखो, ऊपर ऊपर सीधे ऊपर लेटो, मैं कैसे करो, ठीक, हाथ रखो, ऐसे पकड़ो, नहीं पकड़े ना, छोड़ना नहीं है किसी को, ठीक है। इधर से आते हो, इधर से करो, इधर से करो, इधर से करें। इधर पैर करना, इधर पैर करो, ऐसे लेटो लेटो, ठीक, ऊपर देखो, देखो ऊपर, वेरी गुड, पकड़ लो यहाँ पर, ऐसे पकड़ के टाइट करके अपने हाथ में, ये भाई थोड़ा सा उल्टा साइड से उस साइड लेटो, एक बार इधर से आके बनाओ, सीधे लेटो, पैर सीधे करो स्ट्रेट, और नीचे आओ, आओ,
लूज छोड़ो, लूज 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 और लूज, बस रिलैक्स, बस हो गया, बस लूज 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 लूज, बस टाइट। थोड़ा सा पैर को बेंड करो दोनों, और करो, उठो यहाँ से थोड़ा साइड, ठीक, पीछे आओ, ऊपर आओ, और ऊपर आओ, और आओ, बस हाथ पीछे रखो, गर्दन पे ऐसे उंगली ऑन करिए, ठीक, बस ठीक, मारो ऐसे हाथ करके, दोनों पैरों पे जरा सीधे होकर लेटो, सीधे होकर लेटो, ऐसे ही, हाँ ले जाओ, देखो देखो देखो, चेक करो, ऐसा, ऐसे देखो दर्द हो रहा है, बंद कर रहा है, कैसा लग रहा है, पहले से कैसा है, बढ़िया, है झूठ बोल रहे हो।